जय हिंद, राम राम। आप देख रहे हैं द टाइपराइटर और मैं हूं आपके साथ अंकुश शर्मा। जिस तरह से आज पूरे भारतवर्ष में रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन है बहुत ही धूमधाम से किया जा रहा है। इस समय मैं मौजूद हूं डिस्ट्रिक्ट राजौरी की तहसील नौशहरा में, जहां पे गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल लंबेड़ी में रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन किया जा रहा है। सबसे पहली बात कि इतने ठंड के बावजूद आप देख सकते हैं कि जो विजिबिलिटी है वो कितनी ज़्यादा कम है। इसके बावजूद हर एक बच्चे में इतना उत्साह है अपने देश के प्रति। अभी बच्चों ने मार्च पास किया, इसके बाद कल्चरल आइटम्स भी होने जा रही हैं। तो जिस तरह से आप सभी जानते हैं कि नए साल की शुरुआत में ही डिस्ट्रिक्ट राजौरी बहुत ही सुर्खियों में बनी हुई है। राजौरी के डांगरी इलाके में जो टेरर अटैक हुआ, जिसमें हमने अपने काफ़ी बहन भाइयों को खोया, उसके बाद आईडी ब्लास्ट हुआ, उसके बाद लगातार जो आईडीज रिकवर हो रही हैं, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट राजौरी की जो सिचुएशन थी काफ़ी टेंस बनी हुई थी। इन्हीं सब बातों को देखते हुए आज यहाँ पे कड़ी सुरक्षा के बीच रिपब्लिक डे का जो है सेलिब्रेशन किया जा रहा है। तो आइए आपको कुछ विजुअल्स दिखाते हैं। भक्ति की भावना से ओत-प्रोत किया गया। इसके साथ ही लंबेड़ी के बच्चे झंडे बहुत ही अच्छी तरह बहुत फोड़ेगा। हर साल 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। हमारे बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी उन महापुरुषों में से थे जिन्होंने भारत देश को अपना संविधान दिया, हर वर्ग को उसका अधिकार दिया। आज हम सब बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी को भी कोटि-कोटि नमन करते हैं। साथियों, ये जो दिन है पूरे भारतवर्ष में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। ये दिन कोई साधारण दिन नहीं है। इस दिन को पाने के लिए हमारे देश के वीरों वीरांगनाओं ने अपने प्राणों की आहुतियां दी थी। आज हम सब जिस खुले आसमान के नीचे बैठ रहे हैं, चैन की सांस ले रहे हैं, उसके पीछे हमारे करोड़ों वीरों वीरांगनाओं के बलिदान का योगदान था उनका। तभी आज हम जो है अपने घरों में चैन की सांस से सो रहे हैं। आज भी हम देख रहे हैं हमारे देश के वीर जवान, चाहे वो सेना के जवान हो, चाहे वो जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान हो, अपनी जान हथेली पर रखकर इसकी देश की सुरक्षा के लिए, हम सबकी सुरक्षा के लिए सरहद पर तैनात है। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। साथ लंबेड़ी का यूथ है जो आज गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल लंबेड़ी में रिपब्लिक डे जो सेलिब्रेशन है उसको देखने आ रहे हैं। तो आपका नाम? मेरा नाम सर अजय कुमार है। तो अजय जी, जिस तरह से आपने देखा ठंड भी बहुत ज़्यादा है इस समय, और उसके बावजूद बच्चों ने इतना उत्साह के साथ यहाँ पे मार्च पास किया, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? पहले सबसे पहले मैं 3 नारे लगाऊंगा, मेरे साथ जोर से बोलेंगे सारे। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। तो सुबह जो हमारा इधर मार्च पास्ट हुआ सर, बहुत मज़ा आया देख के, बहुत मज़ा आया जी। तो आप हर साल यहाँ आते हैं? हर साल आते हैं सर। तो आज तमाम जितने भी देशवासी इस समय आपको देख रहे हैं, आप उनको क्या कहना चाहोगे? मैं यही कहना चाहता हूँ सर कि देखो, हमें गर्व है, हम इस देश में रहते हैं, भारत देश में रहते हैं, और सबको एक जुट होकर रहना चाहिए, एक मुट्ठी एकजुट होकर रहना चाहिए जी सबको। हमने आज ही देखा कि नए साल की शुरुआत में राजौरी में भी टेरर अटैक हुआ, लेकिन उसके बावजूद कड़ी सुरक्षा के बीच यहाँ पे जो सेलिब्रेशन है वो हो रहा है। इस पे आप क्या कहना चाहोगे? ये सब हमारी जो बेल्ट फोर्सेस हैं, इनकी जो कारमात है, इनके बदौलत हम ये इतना कुछ कर पा रहे हैं। जी जी। इंडियन आर्मी है हमारे जो, इनकी बदौलत हम ये कुछ कर पा रहे हैं। बहुत फैसिलिटी है यहाँ पे, तो कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। ठीक है। तो ये थे हमारे साथ अजय जी, जिन्होंने जो अपने विशेष थी वो तमाम लोगों के लिए भेजी है। तो इस समय हमारे साथ डीडीसी सेरी संगीता शर्मा जी मौजूद है, जो कि आज चीफ गेस्ट थे गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल लंबेड़ी में रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर। तो आइए इनसे बात करते हैं और आज इनका क्या मैसेज रहेगा तमाम जितने भी देशवासी हैं। मैम, क्या मैसेज देना चाहेंगे आज आप? सबसे पहले तो मैं डीडीसी सेरी संगीता शर्मा सभी देशवासियों को भारत के 74वें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। आज हमने लंबेड़ी हायर सेकेंडरी में जो है यहाँ पर रिपब्लिक डे का जो फंक्शन था, बहुत अच्छा यहाँ पर कार्यक्रम रखा था। तो मैं सभी बच्चों को
बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगी। और हमारे लिए गर्व की बात है कि हमारे गांव से ही जो एक बेटी है शिल्पा चौधरी जी, वो आज यहाँ राजौरी डिस्ट्रिक्ट से सिलेक्ट होकर दिल्ली में जो है पार्टिसिपेट कर रही हैं। हम उनको भी बहुत बहुत बेस्ट विशेस देते हैं। और हम यही मैसेज, जो हमारा कुछ दिनों पहले जो डांगरी में एक नरसंहार हुआ था, आतंकवादियों ने एक हमला किया था, हमारे जो वीर सैनिक वहाँ शहीद हुए थे, 22 शहीद हुए थे, उनको भी आज के दिन हम कोटि कोटि श्रद्धांजलि देते हैं। और हम सभी यही कहेंगे कि आज भी हम देख रहे हैं कि हमारे जो देश के जो चाहे वो सेना के जवान हैं, जम्मू कश्मीर पुलिस की जो जवान हैं, सरहद पर हमारे देश की सुरक्षा के लिए आज भी अपनी जान हथेली पर रखकर जो है वो हम सब की सुरक्षा कर रहे हैं। तो हम उनको भी आज के दिन जो है वो सैल्यूट करते हैं। और एक बार फिर से मैं सभी देशवासियों को भारत के 74वें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। तो ये थे हमारे साथ डीडीसी से संगीता शर्मा, जिन्होंने आज सभी देशवासियों के लिए एक मैसेज दिया। और इसके साथ साथ 1 जनवरी को जो भी हमारे भाई बहन राजौरी टेरर अटैक में शहीद हुए, उन सबको इन्होंने नमन भी किया है। तो जुड़े रहिए द टाइपराइटर के साथ। एक बार फिर पूरी टीम की तरफ से मैं सभी देशवासियों को रिपब्लिक डे की बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।